Hello, my dear student. Hope you are fine. Welcome you here in this lecture number 34 for that topic, some basic principles and techniques of the organic chemistry. Okay. Now we have been learning IUPAC normal nomenclature of the organic compounds. Here, the last part from that we have to learn that IUPAC nomenclature for substituted benzene. यानी बेंजीन में अगर कोई हाइड्रोजन निकल गया है, बेंजीन का फॉर्मूला C6H6, एंड इफ द हाइड्रोजन ऑफ द बेंजीन इज रिप्लेस बाय सम अदर, तो उसे कहते हैं सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन. तो उसका आईयूपीएसी नॉमिनेचर कैसा देना है, तो वहां पे रूल जो है वो सिंपल है. पर्टिकुलरली द ग्रुप विच इज कमिंग देयर इन प्लेस ऑफ हाइड्रोजन विल बी कंसिडर्ड एज ए प्रीफिक्स and then followed by the word benzene. यानि यहां पे अगर हमारे पास ऐसा substance है that this is the benzene, अब हर बार मैं double bond नहीं निकालते बैठूंगा, ऐसा circle निकाला तो भी चलता है, और यहां पे एक hydrogen निकल गया और वहां पे Cl आ गया, यानी इसका formula हो गया C6H6 से एक hydrogen चला गया, तो C6H5Cl. तो अब IUPAC system क्या बता रही है, the name of that substituent will be written as a prefix, yani chlorine you have to write as chloro, followed by the word benzene, so it will be chlorobenzene. Simple hai. Ab isi tarah se aa jayega, particularly bromobenzene. Okay, this will be called as bromobenzene. पर यहां पे क्या हुआ है, इन द अर्लियर कॉमन मेथड ऑफ द नॉमेनक्लेचर सम बेंजीन डेरिवेटिव्स वेयर नेम्ड देयर बाय दैट कॉमन सिस्टम. तो आईयूपीएसी सिस्टम उसे भी एक्सेप्ट करती है, यानी आईयूपीएसी के हिसाब से भी नाम चलेगा या पहले वाले से जो दिया हुआ है वो भी चलेगा. सपोज वी टेक दिस एग्जाम्पल, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमें मिलेंगे. ये बेंजीन रिंग में हाइड्रोजन निकल गया, इथाइल मिथाइल ग्रुप इज देयर, सो दिस विल बी नेम्ड एज मिथाइल बेंजीन बाय आईयूपीएसी मेथड. ये नाम सही है मिथाइल बेंजीन, पर पहले उसे एक नाम दिया गया था, दे कॉल दैट टोल्यूइन, एंड दिस इज वेरी फेमस. ओके, one of the good solvent then you know, so that toluene is very famous in the trade, particularly jab international level pe trading bhi kiya jata hai to uska naam toluene aata hai. So IUPAC system has accepted that, let us continue that name also. So you got the choice, you can say it as methyl benzene or you can say it as toluene, both are correct by IUPAC system. Okay, ab samjho aise compound name main yahan pe dikhaunga aapko. पर्टिकुलर इन द ब्रैकेट वी विल राइट द ओरिजिनल नेम, यहां पे समझो मैंने लिखा है OH, सो दिस विल बी नोन एज हाइड्रोक्सी बेंजीन बाय आईयूपीएसी मेथड. पर इसका नाम था फिनॉल, सो फिनॉल वॉज गिवन ओरिजिनली, सो दैट इज ऑल्सो एक्सेप्टेड एंड रिटेन बाय आईयूपीएसी सिस्टम. ऑल्सो यू मे से यू विल गेट दिस कंपाउंड, बेंजीन रिंग इज देयर and you will write here suppose OCH3, then this is called as the methoxy, this is methoxy group, methoxy benzene by IUPAC method, but this is also known as anisole previously, use previously anisole naam se jana gaya tha, so anisole is also correct, methoxy benzene is also correct. Samajh mein aa raha hai. Suppose I will write one more name there, particularly this. This group is there and here it is NH2. Then this compound, that substituted compound is called as the aminobenzene, because amino group is coming there in place of hydrogen. Yeah, IUPAC name hoga, lekin pehle se usse diya hai. The original name given was aniline, so aniline is accepted. Both are accepted in fact. Okay, or suppose we will take this compound there,
having the formula like this, COCH3. Okay, this is COCH3. मैं यहां पर भी लिख सकता हूं, पर मैंने यहां पे लिखा है क्योंकि पर्टिकुलरली दिस इज दिस वॉज टू बी एडजस्टेड देयर, यहां पे उस वक्त कंडेंस करके लिखना पड़ता था. सो दैट्स व्हाई आई हैव रिटन हियर, इट इज ओके. अब इसे नाम दिया जाता है मिथाइल फिनाइल कीटोन है. सॉरी, एक कीटोनिक ग्रुप है. आई एम सॉरी, थोड़ा ध्यान भटक गया. मिथाइल फिनाइल कीटोन, दिस इज मिथाइल फिनाइल कीटोन बाय आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर. पर इसको अगर हम देखेंगे, द ओरिजिनल नेम वॉज देयर एसीटोफिनोन. The original name was the acetophenone. That we can accept there. Very simple. समझ में आ रहा है? So ये IUPAC nomenclature for the simple single group which is attached there. जो single group attached होता है उसके लिए. सही है? अब देखो कभी कभी क्या होता है, दो substituent आ जाते हैं. Whenever the two substituents are there, then what name can be given there, that also we learn there. Okay, अगर एक और एग्जाम्पल लूंगा यहाँ पे. सपोज यहाँ पे NO2 है. अब इसको पहले से कुछ नाम नहीं दिया था, then it will be named as nitrobenzene. It will be named as nitrobenzene. तो नाम अच्छी तरह से ध्यान में रखते. Okay, now we'll go towards the particularly disubstituting. थोड़ा कर्टन का मूवमेंट कर दिया, वहां पे सनलाइट आ रहा था. ओके, अब डाई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन अगर लेते हैं तो उसके लिए क्या आईयूपीएसी का फंडा है वो भी देखेंगे. डाई सब्स्टिट्यूटेड फॉर डाई सब्स्टिट्यूटेड बेंजीन, व्हेन टू सब्स्टिट्यूएंट्स आर सेम, देन जस्ट द नंबरिंग विल बी गिवन देयर एंड नथिंग एल्स. सपोज आई विल राइट लाइक दिस. One chlorine here. Okay. Or I will write like this. One chlorine here. Or I will write like this. Then one chlorine here. Now both are there. All are the derivatives of what? All are the derivatives of that. C6H4Cl. ये बेंजीन के डेरिवेटिव हैं. ऑल आर आइसोमर्स. आई विल से दे आर आइसोमर्स ऑफ दिस पर्टिकुलर C6H4Cl2. सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, डिफरेंट स्ट्रक्चर फॉर्मूला. अब यहां पे सभी डाइक्लोरोबेंजीन है. अगर देखने गए तो ऑल आर डाइक्लोरोबेंजीन. पर यहां पे आईयूपीएसी क्या बता रहा है, वी हैव टू राइट द नंबर्स देयर. 1, 2, 3, 4, 5, 6. यहां पर भी देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6. अब उल्टा भी आ सकते हैं, लेकिन नियरेस्ट लेना पड़ेगा हमको. 1, 2, 3, 4, 5, 6. इन दोनों में तो गड़बड़ नहीं होगी, लेकिन यहां पे हो सकती है. यहां पे अगर लोएस्ट नंबर आने के लिए लोकेंट लोएस्ट होना है, 1, 2, 3, 1 और 3 आता है. यहां पे ऐसा अगर नंबर देंगे 1, 2, 3, 4, 5 तो लंबा हो जाएगा, तो वो गलत हो जाएगा. ये सही है. सो दिस विल बी नोन एज 1,2-dichlorobenzene. ओके, दिस इज नोन एज
1.4-dichlorobenzene. फोर है क्या? देखो तीन नंबर पे 1.3-dichlorobenzene और इसे कहते हैं 1.4-dichlorobenzene. सिंपल है, दिस इज वेरी सिंपल. रिमेंबर नंबरिंग दिया है एंड नंबरिंग वी नो इन द आईपीसी मेथड हाउ टू राइट दैट नंबरिंग देयर. नंबरिंग इज रिटन इन सच ए वे दैट लोएस्ट लोकंट समेशन शुड बी देयर. तो 1, 2, 1, 3. अब यहां पे क्या हुआ है, ये सही आ गए पर ट्राइवियल सिस्टम में कुछ अलग नाम दिए थे. इन द ट्राइवियल सिस्टम जो परंपरा से आती है वहां पे उसके नाम जो है कॉमन सिस्टम में कहते उसे, उसके नाम कुछ ऑर्थो, मेटा और पैरा ऐसे दिए. ऑर्थो डाइक्लोरोबेंजीन, मेटा डाइक्लोरोबेंजीन, पैरा डाइक्लोरोबेंजीन. तो पर्टिकुलरली जो बहुत ही नजदीक है एक दूसरे के यानी 1-2 पोजीशन, दैट इज कॉल्ड एज ऑर्थो. जो एक हाथ की दूरी पे है यानी 1-3 पोजीशन, दैट इज कॉल्ड एज मेटा. और जो आमने सामने है 1-4, दैट इज कॉल्ड एज पैरा. दिस इज ऑर्थो, दिस इज मेटा, दिस इज पैरा. ओके, समझ में आ रहा है? सो दिस इज 1-2 यानी क्या होगा फिर, ये ऑर्थो डाइक्लोरोबेंजीन, O-डाइक्लोरोबेंजीन. सिंपल है, इसको क्या बताएंगे? 1-3 यानी क्या आ गया, वो एक हाथ की दूरी पर दैट कॉल्ड एज मेटा M-डाइक्लोरोबेंजीन. ओके, और ये आमने सामने, दिस इज नोन एज व्हाट, पैरा डाइक्लोरोबेंजीन. वेरी सिंपल. और इसके लिए तो बहुत सिंपल एग्जांपल मैं दे दूंगा आपको डाइनिंग टेबल का, जो 6-seated डाइनिंग टेबल है, isn't it? ये 1, 2, 3, 4, 5, 6 ऐसा डाइनिंग टेबल रहता है ना यहां. तो अभी यहां पे क्या होता है हमें मालूम होना चाहिए, इथिकल जो है वो जो मेन पर्सन है फैमिली का, That main person should be there at seat number one. ये आ गया seat number one पे, main person. Okay? जैसे आपके घर में समझो father है, तो that father is the main person of the family person. Okay? कर्ता पुरुष. तो वो आ जाएगा एक पे. फिर guest अगर कोई आए हैं खाने को, तो जो उनमें से जो VIP होंगे, they will sit here. जैसे मेरे घर में समझो दामाद आ गए, they will sit here in the neighboring position. Then that position is called as ortho. वो ortho में आएंगे. थोड़े VIP में number 2 है guest, वो आएंगे 3 number पर. और equal position वाला है, समझो मेरे समधी जी भी है, then बिल्कुल मेरे सामने, या घर में यहाँ पे father, यहाँ पे mother, like this. तो ये जो है सेम डाइनिंग पोजीशन की पोजीशन है, यहां पे नियरेस्ट 1-2 ऑर्थो, 1-3 मेटा, 1-4 पैरा. आई होप यू अंडरस्टूड दिस. सो प्लीज लर्न दिस पार्ट वेरी प्रॉपरली एंड डू लाइक एंड शेयर दिस चैनल. थैंक्स.